मजदूर इतनी स्पीड से बिल्डिंग बनाते हैं कि किसी ने सोची ना होगी। जी हाँ, सही सुना, क्योंकि यहाँ पर मिस्त्री के नाम पर ऑक्टोपस काम करता है, जो अपने 6 हाथों से काम करता है। बाप रे, ये क्या है? इधर ये चमन भी तूफानी स्पीड से काम पर लगा है। लगता है साला मुंह से ही पानी दे रहा है। हाय दैया, मार डाला रे। इधर दोनों भाई तबाही मचा रहे हैं और ये मशीन मसाला बनाने के लिए तड़का लगा रही है। भाई आज ऑमलेट नहीं बनाऊंगा, आज तेल का ऑमलेट बनाऊंगा। यहाँ तो ये झींगुर भी है जो मसाला ले जाता है, और ये दो बड़े लोग छोटे हथौड़े से धीरे धीरे मार रहे हैं और ये छोटा बड़े हथौड़े से जोर लगा रहा है। और ये बिल्डिंग भी इतनी तेजी से बन रही है कि बादल भी इसे बनने से नहीं रोक सकते।